गांव में तूफान आने की वजह से सब कुछ तबाह हो जाता है। तभी गाय को पानी में तैरता हुआ एक मुन्ना नजर आता है। गाय तुरंत मुन्ने को उठाकर एक सुरक्षित जगह पर ले जाती है। उधर मुन्ना के माँ बाप उसे ढूंढ रहे होते हैं। सुबह होते ही गाय मुन्ने को लेकर उसके माँ बाप की तरफ चल पड़ती है। जैसे ही मुन्ना के माँ बाप मिलते हैं, गाय मुन्ने को उनके हवाले कर देती है। मुन्ना के माँ बाप गाय को बहुत प्यार करते हैं और उसे अपने साथ ही रख लेते हैं। यह क्या, आपने इस गाय की भलाई के लिए अभी तक एक लायक नहीं किया?